जी अस्सलाम वालेकुम वीर जी, की हाल चाल ठीक हो? वे लो फिर गले का वैदर जो है ना, मौसम माशाअल्लाह ज़बरदस्त होया जे, हवा ठंडी ठंडी चल रही है। तो इत्थे अड्डे ते बैठे हैं असी, वेख सकते हो वैदर ठंडा ठंडा वैदर है। अड्डे ते बैठे जे एक्सीवेटर है। पता होना बेहतर, मैं नहीं पूछया ना ही गल हुई इस मुद्दे आने हैं। मैं खाना 10 दिन बाद हो जाना था। छोटा भरा है। हाँ जी हाँ जी अच्छा सही। वेख लो वीर जी, अड्डा साडा गला हुण वीडियो तुहानूं घल्लन लगे जिथे मर्जी पहुँचा रहे हो, ठीक है। वैदर वेख लो, बादल छाए ने लाल, ज़बरदस्त माहौल है, हवा ठंडी ठंडी चल रही है। ये जैसे भी सब